ये है MI का MI 6 फ़ोन जो नया लॉन्च हुआ था। काफ़ी समय से इसका वेट कर रहा था। आज इसकी मैं ओपनिंग करने जा रहा हूँ। देखते हैं इसको कैसा निकलता है। गोल्डन रंग का फ़ोन मंगाया था, देखते हैं फ्लिपकार्ट कैसा। खोलो। MI गोल्ड 6। देखते हैं इसके उसमें क्या क्या निकलता बॉक्स में। बॉक्स में फ़ोन है, ड्यूल कैमरा, इसका ड्यूल कैमरा, फिंगरप्रिंट सेंसर, एक एक डेटा केबल, एक चार्जर और एक सिम निकालने के लिए पिन दी हुई है। बस और कुछ नहीं है इसमें।